शायद आप नहीं जानते कि जब ज्वालामुखी फटता है तो क्या होता है। इस वीडियो में आप देख सकते हो कि किस प्रकार से जब लावा निकलता है, जब कोई ज्वालामुखी फटता है तो उसमें जो लावा निकलते हैं किस प्रकार से जो है कि उस आसपास के एरिया को तहस नहस कर देते हैं। और इसमें आप देखो एक बेहतरीन तरीके से ड्रोन शॉट ली गई है। इसमें आप देख सकते हो कितना ज़्यादा जो है कि जैसे पानी उबाल मारता है उसी प्रकार से ये लावा जो है कि निकल रहा है। कहीं ना कहीं इतना ज़्यादा लावा निकलता है कि ये आपकी लाइफ को मतलब पूरी तरह से आपकी हड्डियों को पिघला सकता है। तो यहाँ पे आपको इस प्रकार के कई सारे जो कि यूरोप में जो कि विस्फोटक देखने को मिलते हैं।